भितरे संतान प्रसव कले महिला। राउरकेला गुणपुर राजराणी एक्सप्रेस रे संतान प्रसव कले महिला। जेनराल बगी रे रेलवे पुलिस सहायता रे संतान को जन्म देले महिला। ट्रेन ने संतान प्रसव कले महिला, सहायता जोगैला रेलवे पुलिस। राउरकेला गुणपुर राजराणी एक्सप्रेस ट्रेन जेनराल बगी रे कले प्रसव। एभली घटना देखिबाकू मिलिछि कटक रेल स्टेशन ने। महिला को डाक्तरखाना रे भर्ती करिछि पुलिस। मेडिकल ले द्वितीय संतान को जन्म देले महिला। सूचना अनुसार कटक रेलवे स्टेशन ने चलंता ट्रेन ने संतान प्रसव करिसेंती जणे महिला। राउरकेला गुणपुर राजराणी एक्सप्रेस रे ट्रेन कटक रेलवे स्टेशन ने आज सकाळे छिड़ा होइता बेले ट्रेन नो जेनराल बगी रे महिला प्रसव कष्ट अनुभव होइथिला। खबर पाई रेलवे सुरक्षा पुलिस और रेलवे कर्मचारी सेठारे पहुंचीथिले। सेतेबेले ट्रेन बगी रे महिला जनक प्रथम संतान जन्म देई सारिथिले। एहा परे पुणी प्रसव कष्ट हेबारु महिला कर्मचारी सहायता रे तांको एससीबी मेडिकल ले भर्ती कराइथिला, जेउठी महिला जनक द्वितीय संतान को जन्म देइथिले। कटक रेलवे सुरक्षा पुलिस सहायता रे गर्भवती महिला सुरक्षित भावे निजर जाणा संतान को जन्म देइछंती। किंतु प्रथम संतानर मृत्यु होइथिया बेले द्वितीय संतान असुस्थ थिबा सूचना मिलिछि। ब्यूरो रिपोर्ट, बिरजा न्यूज।